श्री दुर्गा सप्तशती अध्याय 5 शुंभ निशुंभ वध की कथा। श्री दुर्गा सप्तशती के पंचम अध्याय में हम मां शक्ति के उस अद्भुत रूप की कथा सुनते हैं जिसमें उन्होंने निशुंभ और फिर शुंभ जैसे महाशक्तिशाली असुरों का संहार कर तीनों लोकों में पुनः धर्म और संतुलन की स्थापना की। रक्त बीज के वध की सूचना जब असुरराज शुंभ और उसके भाई निशुंभ को मिली तो वे अत्यंत क्रोधित हो उठे। निशुंभ ने विशाल सेना के साथ देवी पर चढ़ाई कर दी। वह स्वयं बहुत बलशाली था और अनेक अस्त्र शस्त्रों से सुसज्जित था। मां चंडिका और चामुंडा ने युद्ध भूमि में भयंकर तांडव किया। निशुंभ ने कई बार देवी पर गदा, बाण और शूल फेंके, लेकिन मां की कृपा से वे निष्फल हो गए। मां ने अपने खड्ग और त्रिशूल से निशुंभ को घायल कर गिरा दिया, लेकिन वह फिर उठा और दुगुने बल से हमला करने लगा। तब मां ने तीव्र शक्ति से अपने त्रिशूल को घुमाकर उसके हृदय में भोंक दिया। निशुंभ वहीं धराशायी होकर प्राण त्याग बैठा। अब स्वयं असुरराज शुंभ युद्धभूमि में उतरा। उसका अहंकार और बल देखने योग्य था। उसने देवी से कहा, हे स्त्री, क्या तुम अकेली मुझसे युद्ध नहीं कर सकती? क्यों अनेक रूपों और देवियों का सहारा लेती हो? मां दुर्गा मुस्कुराईं और बोलीं, हे शुंभ, ये सभी शक्तियां मेरी ही अभिव्यक्तियां हैं। मैं एक ही शक्ति हूं जिसने अनेक रूप धारण किए हैं। अब देख, मैं अकेली ही तुझसे युद्ध करती हूं। यह कहकर मां ने अपनी समस्त शक्तियों को अपने भीतर संभा लिया और अकेले शुंभ से युद्ध करने लगी। मां दुर्गा और शुंभ के बीच घोर युद्ध हुआ। शस्त्रों की वर्षा, आकाशगामी वार, भयंकर वेग, पूरा आकाश रणभूमि बन गया। अंततः मां ने शुंभ को आकाश से नीचे पटका और अपने त्रिशूल से उसकी छाती चीर दी। शुंभ वहीं मृत्यु को प्राप्त हुआ। आकाश में देवताओं ने दुंदुभियां बजाएं, पुष्पों की वर्षा हुई, गंधर्वों ने गान गाए और अप्सराएं नृत्य करने लगीं। सबने एक स्वर में कहा, जय मां दुर्गा, जय चंडिका, जय शक्ति स्वरूपिणी। यह अध्याय दर्शाता है कि अहंकार और अधर्म का अंत निश्चित है। मां शक्ति जब जागती है तो वह असुरों के अभिमान को भी समाप्त कर देती है। यह अध्याय हमें साहस, एकता और आत्मविश्वास की प्रेरणा देता है। अगले अध्याय में जानिए देवताओं द्वारा मां की स्तुति और आभार प्रकट करने की कथा। श्री दुर्गा सप्तशती की आगे की कड़ियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। जय मां दुर्गा, जय मां चंडिका, जय मां चामुंडा।